अस्सलाम वालेकुम। रुकिए ज़रा, अगर आपकी सिलाई मशीन शोर करती है, आवाज़ देती है, उसको कैसे ठीक करना चाहिए, इस वीडियो में बने रहना। अगर आपकी सिलाई मशीन शोर करती है, ठीक है ना, उसका बहुत आसान हल है। शटल की सफाई करनी है। शटल बॉक्स को खोल के शटल की सफाई करनी है। ये शटल बॉक्स है, शटल की सफाई करनी है। ये शटल बॉक्स है, ये दो पेज लगे हुए हैं, एक ये एक नीचे। शटल बॉक्स को खोल के अच्छी तरह शटल की सफाई करनी है। उसके बाद तमाम पुर्जे को तेल देना है। जितने भी पुर्जे हैं तमाम पुर्जों को तेल देना है, ठीक है ना। तरफ तेल देना है, ये व्हील के बीच में तेल देना है, ठीक है ना। ये हत्ती को तेल देना है, पेज को तेल देना है, ठीक है। उसके बाद ये ऊपर गाजू को तेल देना है, नीचे तेल देना है, कुंडी को तेल देना है, ठीक है। अगर फिर भी नहीं आवाज़ कम हो रही, फिर आपने ये इसको चेक करना है। ये कुंडी को देखना है, इसमें प्लेट नहीं है। जब कुंडी और गोला ख़त्म हो जाता है, साड़ी जुबान च कहते कुंडी गोला उड़ गया है, खराब हो गया है, ठीक है ना, ਉਹਦੀ वजह ਨਾਲ शोर कर दी है। तो अगर ਉਹਦੀ वजह ਨਾਲ शोर कर दी है, ठीक है ना, तो फिर कोई हल नहीं गा। फिर तेल भी दोगे ना, फिर भी जनाब मशीन सही नहीं होनी। ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਹੈ ਗੋਲਾ ਕੁੰਡੀ ਚੇਂਜ ਹੋਏਗੀ। फिर ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਣਾ ਐਸ਼ थल्ले ਦੇ ਗਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ज़्यादा प्ले होवे, मैंने कल हिला के चक्कना गल से ज़्यादा प्ले होएगी, फिर भी नहीं सही होएगी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट्स करो और फॉलो लाजमी करो। मुझे फ्री में फॉलो कर दो, ऐसी वीडियो मैं बनाता रहता हूँ। और मेरा टिकटॉक पर एक अकाउंट है सिलाई मशीन मेकर, उसको जाके फॉलो करें। उसमें ना तकरीबन 50-60 यानी कि वीडियो अपलोड की है मैं सिलाई रिपेयरिंग के बारे में। नाज़रीन, तेल देने नाल अद्धा मसला हल हो जाता है।